Oh.
इसका भी कल्याण है हमने जो की
سچائی اس کی طرف سے ہے، خیر بھی اس کی طرف سے ہے، تو پھر یہ سزا اور سزا کا مطلب ہوتا ہے، سزا اور سزا کا مطلب کیا ہے، سزا اور سزا کی ضرورت کیا ہے؟ ایک بندہ تو کہہ سکتا ہے کہ مالک تیری بازی تھی جو میں نے شراب پی، تیری مرضی تھی جو میں نے بیٹا کیا، تیری مرضی تھی جو میں نے پورا کیا، میں کیا کرتا، میں تو مجبور تھا کیونکہ خیر بھی میری طرف سے بادشاہ بھی میری طرف سے، آج کے جواب دے دیا گیا تو مزدور، اور یہ مزید ایسی ہے کہ سارا اختلاف کسی پر، اور یہ ہے کہ ماں باپ وہاں نہیں ہے، وہاں واپس کیا ہے، تازہ کے لیے تین سے چار طریقے ہیں جس کے ذریعے سے امت کے سربراہ کو منتقل کیا جا سکتا ہے، تین سے چار طریقے، اگر آپ کے ہم اس کے لیے تیار ہوں گا اس کا تین سے چار طریقے ہیں، پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ جسے اس منصب کے لیے پیش کیا جائے اس کے لیے پانچ افراد کی پانچ افراد کی رکنی کمیٹی بنا دی جائے، اور ان میں سے اگر چار منتخب ہو جائے اس کے لیے دوسرے منتخب کر دیں، اور تمام عمر کی ذمہ داری ہندو سوچ ہے، پہلا طریقہ تو دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اجماعی عمر کو جسے منتخب کر دیا جائے دوسرا بڑا بات ہے، اور تیسرا طریقہ یہ کہ ہم نے دوسروں سے یہ بھی دیکھتا ہے کہ اگر کسی ایک نے بھی بڑا کر دیا ایک نے بھی بڑا کر دی وہ حامی ہو جائے گا، اور وہ حامی جو بڑھ رہا ہے وہ بڑھ رہا ہے اگر اس نے وہ سے جو حضور بھی ہے وہ ظالم بھی ہے، تو آپ کو اجازت نہیں ہے کہ اس کے سامنے چھو کر آ کر سکے، یعنی یہ معافت کیے جا رہے ہیں امت کے رہبر کو منتقل کرنے کے، اگر ایسے معافت دیے جائیں گے تو ہوگا کیا، ایک لائن اور بڑی عجیب ہے، بہت عجیب ہے، یعنی دیکھیے رہبر جوانی کو کون نہیں جانتا، یہ وہ سوال سے رسول ہے کہ جس کے کان میں رسول نے کچھ اشخاص سے نام بتلائے اسی حدیبہ سے حدیث بنا کی گئی، یہ بتائی حدیث اگر کہیں تو سناؤ، تو پیغمبر نے فرمایا حدیبہ نقل کر رہے راوی ہے جناب ابوبکر وہ نقل کر رہے ہیں، تو پیغمبر نے فرمایا کہ دیکھو اگر تم پر جو فاتح بنا دیا جائے وہ ظالم بھی ہو تو تمہیں حق نہیں ہے کہ تم اس کی مخالفت کرو، بڑا غور سے لوگوں کو سننے کا، جو بدری حدیث ہے بدا کی ہوگی، یعنی رسول پر بھی جھوٹ ماننے سے نہ رسول پر جھوٹ ماننے سے بڑا مان رہے ہیں، نہ جنگوں میں کوئی صحابی ہو سکتا صحابی ہو یا رسولی ہو سکتا، تمہیں بول نہیں کر سکتے، تم کیوں کہا کر سکتے، میں بول کر سکتا یا رسول اللہ اگر ایسے حالات سے دو چار ہو جاؤں تو کیا کروں، کیا تم پر فرض ہے کہ اگر وہ تم پر سر گئے تمہیں چھڑی سے مارے تمہارا مار چیز لے تم پر بھی اس کی کرا دو، جب ایسی چیزیں رسول سے منسوخ کر کے امت کے حوالے کی جائیں گی
तुम्हें ऊपर से आए इनका इसकी हालत क्या हो, और इसी के मुकाबले में हमारे यहां जो तरीका है उसमें दो चीजों का होना जरूरी है। वो शख्स ऊपर की रहनुमाई कर सकता है, इस वंशक पर वो शख्स आ सकता है जिसमें ये दो चीजें मौजूद हो। पहली चीज इस वक्त और दूसरी चीज उसका मासूम होना। अगर मासूम नहीं है तो उम्मत की रहबरी नहीं कर सकता, और अगर उसमें इस्मत नहीं है तो उम्मत की रहबरी नहीं कर सकता। दो चीजें जरूरी है, लिहाजा ये तय हो गया कि वहां क्या तरीका है और यहां क्या तरीका है। यही मुझे अर्ज करना है कि जब भी दिन है इस दीन इस्लाम की शक्ल को बंद करने की कोशिश, इस दीन इस्लाम को फैलाने की कोशिश की, इसमें अपनी ख्वाहिशा के नक्सी को दाखिल करने की कोशिश की, अब कहने पर मजबूर हो गए और इसमें मैं कहता हूं पानी जो है वो मजबूर है बेचारा, क्या करे जब वो मुसलसल सुबह को पढ़ रहा है, देखता आ रहा है, अजवाज रसूल का तस्करा हो रहा है, तस्करा होते होते एक मरतबा वहां पर एक आयत नजर आई कि पार इन नमाजी जुम्मा है जो भगवान को बहुत साल मिल गए, उनको हर वक्त किया तो पीछे के लोग मुसलसल मुकाबला करके आ रहा है अजवाज रसूल के सिलसिले में कि वो ऐसी है, वो ऐसी है, वो ऐसी है, और जहां एक आयत आ गई सहारत के सिलसिले में उनको कहेगा ना कि भाई मैं क्या करूं, आयत के ऊपर मुझे देखिए कौन सी आयत रखती है। तो ये तो उस रखने वाले का सवाल है कि उसने उठाकर अपनी बदनीयति से उठा के उसको यहां रख दिया, अपनी बदनीयति के तहत में और फिर रख दिया तो हमको फैसला नहीं हो सकता कि किसके बारे में, लेकिन कल मैंने अर्ज कर दिया था, मैं उसे दोबारा दोहराना नहीं चाहता कि मयार क्या होना चाहिए, मयार क्या होना चाहिए, मयार बदला क्या हो जाए कि हमने तो उनसे रिश्क को ऐसे दूर रखना है जैसे धूम रखने का हक है, उन पर हम मरवा रहा मेरा इबादत के लिए जरूर है। अब यहां दो तीन चीजें हैं जो रफल एयरपोर्ट के लिए इस्तेमाल बयान की जाती है, वो अखबार अमीर मौलवी खलीफा रसूल या मुसलमानों का अन्न, ये जो तीन पक्ष है जो उसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अच्छा ठीक है, आप कीजिए, हम आपको मना नहीं करते, आप करते हैं, लेकिन देखिए कि अल्लाह की नजर में जब से खलीफा कहां इस्तेमाल हुआ, खलीफा उर्वरत हुई कहां इस्तेमाल किया, पहली आय अगर आपको रहने में किया था कि जनाब आदम के सिलसिले में जो अनुवाद इस्तेमाल किए गए वो ये थे तो वह इस आला वक्त होकर ये निभाए कभी इन जाहिर, अगर ये जाहिर समझ में आ जाता तो कभी किसी को नामजद ना करते, अल्लाह कहना ये मेरा खिलाफ है, रसूल भी इसको ना भी नहीं कर सकता, किसी को रसूल भी अपने वादे में ना रसूल को ना रसूल को नहीं कर सकता। अगर ऐसा होता तो जनाब मूसा क्यों नहीं हो सकते, तो बता देगा मेरे भाई हाजिर से इतने से कोई कमी कर दे, मेरे जनाब के नाम की जो रखे उसकी खून उसकी जात के लिए खून से कमी कर दे, उसे जो हाजिर जुड़ा दे। अरे मूसा भाई है बना लो, भाई है बना लो, वैसे ही को बनाना है, कहा मुझे यह त्यौहार का खुदा ने दिया है, यह त्यौहार का खुदा ने दिया है, ये तो उनका त्यौहार है कि हम नबी बन के आते हैं, हमारा जान रशीद बहुत सफर कर सकता है, तीन पर हम करवा रहा हमारे कहा जाऊंगी सामने तुम्हें वह हो गए
वही कर दिया और तुम्हारे राजा हम को तुम्हारा वजीर बना दिया और तुम्हारे लोगों से हत्या कर दिया और जाओ गुलाओं को करता उन्होंने सच्चा लेकर चुनाव को करता वाकयात आपको सुनो मुझे विशेष रिहाज करना है कि एक मयार बनाया आपको ये जाहिर का किया हमारे पास हम मुकाबल करेंगे हम काबिज करेंगे सब भारतीयों के लिए एक हिम्मत इलाही है हिम्मत इलाही हम इस पर आते हैं आपके सामने इस वक्त उस वक्त का आरंभ के सामने आपको बनी जाएंगे का कि आपको जाहिर ने हमारा जिंदा रहना विश्वास कर दिया अब किसी को तुम हमारे लिए बादशाह बना दे किसी को बादशाह बना तो दो चीजें लेकर आए एक बर्तन आया जिसमें रोहन था रोजा एक और एक आशा आया ये दोनों चीजें लाकर बना दे शहर नदी के हवाले कर दी गई क्या करे को इस दोनों चीजों को लोगों के सामने ले जाओ जिसके सामने इस रोहन में जोश आने लगे और ये आशा उसने थक के बनाया रेगा से रास्ता बना देना मुख्तलिफ लोगों के सामने ठीक है किसी के सामने उसने जोश नहीं था ना सब मैं हटक करता हूं एक शख्स था जो बहुत अजीब था उसके साथ लगाया गया तो फिर पैदा हो गया और ऐसा भी उसके करके बराबर हो गया ये काम है ये जनाबे तालीम है और सभी ने फैसला कर दिया कि ये जो हमारा बादशाह था ये कैसे बादशाह हो सकता है ना इसके पास मान है ना इसके पास दौलत है ना इसके पास शहरत है ना इसका नाम है ना इसके पास शोहरत है मयार देखिए क्या है आपने गौर नहीं किया मैं क्या आज उम्मत का मयार क्या है कि बादशाह कैसा होना चाहिए तो उम्मत का मयार है तो वो चाहती है कि बादशाह के आगे शरत हो उसके पास माल दौलत हो उनकी शहरत हो लोग उनके जानते हो ऐसे को अच्छा बनाया जाए अल्लाह के कहने से अल्लाह के कहने से हमारे पास जो मयार है वो उसके बेसूद मुद्रा है वो मयार ये है कि इसके पास लड़ाई भी होनी चाहिए और उसके पास सुनवाई भी होनी चाहिए तो सारे को बस में मयार है बना दिए गए बस अब जब बादशाह बना दिए गए तो बैसा चला जानवीर से डर तालीम से कहना मैं इस पर आगे आ गया अभी बड़ा की दृष्टि हो गया उस पर कौन गए लेकिन एक इम्तिहान भी नहीं हुआ उस इम्तिहान में बहुत बचे कितने 300 अभी 300 बचे इनको हो गया कि तुम सबके सब जान जाने चलेंगे अब उधर से कोई बढ़ाने वाला है वो 10,000 का लश्कर नहीं आया 10,000 का लश्कर कहा है और 313 कहा मुकाबला है मुकाबला है लेकिन ये जो 313 आए हैं इनमें ईमान मौजूद है ईमान मौजूद है ये साहबान में ईमान है लिहाजा मरने की सबकी फल हो और कामयाब हो मकसद में कामयाब हो तो बताया ये कि हमारे यहां जो मयार है ये है कि उसे साहिब इल्म भी होना चाहिए और सुझा भी होना चाहिए यही इसका इश्तेहाक और ये इश्तेहाक अगर रखता है तो फिर उसे उम्मत का रहबर बना दिया जाए अब कौन सी मजबूरी है जो हम जानिए जो पैगंबर ने आखिर इंसान लोगों से आशनाए नहीं करवाया सरकार ने
तो मंदिर को पहचान करवाते हुए पहचानो पहचानो मेरे बाप हुआ तो मेरा भनीमा है, मेरे बाप मेरे हुआ तो मेरा वासी है, कहते रहे लेकिन उनको अपने नहीं पहचान। कभी पैसा आपको पहले आप जाइए बनाया हुआ नुमाइंदा होता है उसे कभी सत्यदार की जरूरत पेश नहीं आती, उसे कभी हकूमत की जरूरत पेश नहीं आती, उसे हकूमत मिले या ना मिले वो अपने मनसा पद्धति है, तो उसकी जिम्मेदारी है वो जिम्मेदारी को पूरा करेगा। अब जिम्मेदारी को लगाई जाएगा खलीफा बोला है अल्लाह का खलीफा है, तो जो अल्लाह का खलीफा है उससे काम करेगा। खलीफा की जिम्मेदारी क्या होती? मैंने कहा किया था कि आदम से पहले कोई नहीं था, कि अगर इस मानों में कहा जाए कि आदम उसके जानशीन है तो जब से खलीफा जानशीन के तौर पर इस्तेमाल नहीं होता, जब से खलीफा इस्तेमाल होता है तो उसका खलीफा बनाया जा रहा है उसके हुकूम को पता क्या हो, उसके कामों को तकमील सब पहुंचा है। तो आदम के खलीफा पूछा अल्लाह के खलीफा, अल्लाह के जो काम आदम के लिए लगाए गए थे वो आदम से भूल गए। जनाब कानून के खलीफा बोला अल्लाह के खलीफा, जो भी किसी को लगाई गई थी वो उन्होंने भूल ली थी। इसी तरीके से जनाब आलूम की रस्म अल्लाह के खलीफा, मूसा के खलीफा नहीं थे, मूसा के वसी थे, मूसा के वसी थे, अल्लाह के खलीफा थे। तो आप खिलाफत इलाहिया से यह बताती है कि जो अमीन इलाही है उनके सरकार से तो उसी तरह से जिम्मेदारी जारी की गई है, तो उनके खलीफा को जिम्मेदारी क्या आई की है? हमने तवज्जो को भी बात करना देखा जाए तो उसकी जिम्मेदारी क्या है। कहा जो भी उन्होंने पैदा किया है कायनात में उसकी जो भी इतिहास है उसको पूरा करना खलीफा की बाकी जिम्मेदारी है। इसको पूरा करना खलीफा उल्ला की जिम्मेदारी है। अब अगर आदि किसी को इस पर सीन में जो बाजू में हो रहा है चाहिए तुमसे अभी के लिए आई है जिसे अभी बचाव दे रहे हैं खाली मतुल्ला होने की वजह से अल्लाह का खाली देखिए रसूल का वसी हो रहा है। ये समझ लिया कि अली जो है रसूल के खलीफा, अभी रसूल के खलीफा नहीं अल्लाह के खलीफा, रसूल के वसी है, जानशीन जानशीन होना और है खलीफा खुलता होना और है। अब जब जिम्मेदारी लगाई होगी तो उसने तो जो उसके अनुभव है उसे अनुभव हो जाते आपको ताजियों में आने की जरूरत है। लेकिन पूरी तारीख इस्लाम और तमाम को वापस जो इस्लाम के बड़े बड़े मुहाद्दिसीनों को शरीर में तहरीर किए हैं उसमें हमें कहीं भी नजर नहीं आता कि किसी ने अली की तरफ अग्रेस लेना की है। समाज है सिफत के मुंह से हाथ निकल रहा है। इस वक्त जनाब अली अलैहिस्सलाम को अल्लाह के रसूल ने जहां भेजा था तो 200 पैसा आप रवाना किए थे। पहली जो फौज रवाना की गई उसका सारा आने की कमी था और दूसरा दस्ता जो रवाना किया गया उसकी जो कमांडर थे वो सरकार वाली थे। और ये तय हो गया था कि अगर दोनों दस्ते एक हो जाए तो फिर अली ही कमांडर हो जाए। फौज की अनाज अली के हाथ में होगी ये तय हो गया। और जनाब अली जब उस लश्कर से मुनाफ होंगे तो बात तो खत्म हो गई, उसकी कमांडरी खत्म हो गई, अली कमांडर है और अली के मन में बातें हो गए। अब जब बातें हो गए तो एक शख्स के नाम काल की वली ने चिट्ठी लिखी
और चिट्ठी लिखकर उसको भेजा कि जाकर मेरी तरफ से रसूल की खिदमत में पेश कर दे। कैसे रसूल ने कहा, हमारे के जुमले में रसूल के चेहरे का रंग मुतवर हो गया, चेहरे पर गुस्से के आसार आ गए और आज उसके बाद आप फरमाते हैं कि सब अब्दुल्ला की जो तहरीर लेकर आया है कि तुझे किसने लिख के दी है, क्या मुझे खाने में भेजा है आपके पास, क्या सुनता मैं आपका पिता, मेरे माँ बाप आपका पिता, अगर मैं मुझसे तफसील हो रही हो तो मैं बाजार चाहता हूँ, कहा जानता है उसने क्या लिखा है, जानता है उसने क्या लिखा है, क्या मैं नहीं जानता या सुनना, जैसे तहरीर वक्त की वैसे ही आपके सफर पर पेश कर दी, क्या इसने मुझसे अभी की शिकायत की है, इसने मुझसे अली की शिकायत की है, शायद ये नहीं जानता अली वो है जिसके लिए अपना हुआ हाथ वर्ष पर मनाए करते हैं। इसके लिए अर्श पर पराया हुआ हाथ करते हो, जैसे ही अपनी बात ने सुना हाथों को जोर कर रसूल की खिदमत में आगे बढ़े, क्या या रसूल अल्लाह आप अपना हाथ बढ़ाइए मैं तहजीब के बैत करता हूं, तहजीब के बैत करता हूं, क्योंकि मेरे दिल में कुछ पैदा हो गया था कि जब उसने मुझे भेजा था तो मैं तहजीब के बैत करता हूं, भाई ये तहजीब के बैत भी वो ही करता है जिसे भेजा था, उसी का जिसे बोला तो वही भी जा सकता है, वही तस्वीर में रह सकता है, तस्वीर में हर वो नहीं जा सकता। इतने से एक दो की मुताबा नहीं है काले का, बहुत से काम अगर काम के द्वारा शुरू करो तो और अपना वक्त मिलो, लेकिन ये समझे कि इशारे में कहता जा रहा हूं कि एक पनीर खाई खाए हुए लेकिन वो अभी बात पर शक करने वाले अमीर पर शक करने वाले अभी वो है जिन्होंने पहली मंजिल पर रसूल से वादा किया, या रसूल अल्लाह मैं आपकी मदद करूं। अरे हमारा शिकवा तो मुसलमानों से यही है कि जो कुछ अल्लाह के रसूल ने कहा वो लोग मान रहे हैं, पहली मंजिल पर रसूल ने अल्लाह की शहूलत पेश की उसको लेकर तस्वीर कर दिया, दूसरी मंजिल पर अली ने जो कुछ कहा उसको भी लोगों ने मान लिया, लेकिन जो अपनी फैसला था रसूल का उसको भी लोग तस्वीर कर उसको तस्वीर करो, रसूल ने कहा अल्लाह को मानो या हरी अल्लाह, अली ने कहा या रसूल अल्लाह मैं आपकी मदद करूंगा, बहुत अभी रसूल होगा और रसूल के कह रहे थे कि जो मेरी मदद करेगा वो मेरा वासी होगा, मेरा जानसी होगा, मेरे बाद मेरी उम्र का खलीफा होगा, इसको मानने के लिए तैयार होते ही नहीं बेमान, ये आप खुद फैसला करेंगे इसको, ये फैसला आप खुद करें इसको अच्छा बना दी, लेकिन ये बात याद हो जिसको आप बनाएंगे उसमें एक अंसर जिस मनसब पर वो आ रहा है उसका होना जरूरी है और ये अंसर है एले, उसमें एल का होना जरूरी है, अगर एल नहीं होगा तो ये मनसब कायम नहीं हो सकता, बनाइए किसके अनुभव पर बनाइए बना चाहिए तो बनाए आप, और ऐसे ऐसे बनाए तो जो लोग कहते नजर आए कि अगर तेरा अनुभव में कुछ ज्यादा दे, यानी खुद ही इतने बेपवर है कि अपने टेढ़े होने की भी खबर नहीं दूसरा रास्ता जो आ गया बनाई लिया था वो मकसद को कैसे गए थे, तो अगर कोई आ गया और आकर उसने कह दिया आप हैं
अच्छा मैं सवाल करना चाहता हूँ, जवाब दी सवाल करो। सवाल ये है तो क्या चीज है तो मेरा नहीं जानता, अब ऐसे सवाल को बताओ मुझे भगवान। ऐसे जो भी सवाल अब जब पहले ही सवाल का जवाब था बाद मजीद सवाल करते हैं क्या जवाब कर दोबार की बात थी, पहले सवाल का जवाब इधर में मोबाइल का नाम दिया है कहता है कि वो क्या चीज है तो बता देंगे और वो क्या चीज है लोग बताने नहीं जाते तो कौन सी परेशान नहीं। हाँ एक चीज है उसे बोला नहीं जाते और वो बदलिया है जो जरूर सारा ने उसके लिए कार्य कर रखा वो बदलिया जो जरूर सारा जो जनाब इंसान के लिए कहते हैं कि ये गोला है और जनाब रसी के लिए कहा जाता है कि ये गोला है ये बोला नहीं आता। अच्छा वो क्या चीज है जो बोला के लिए नहीं है आपके बाद जो चीज नहीं है वो जोर है जोर है यानी बोला साबित नहीं है बोला साबित नहीं है आदि है तो चाहा आदि है ही नहीं मादरे इल्म का दिया, मादरे
उसको बच्चों को किसी मंदिर पर अगर मौका दिया तो अक्सर मौजूद कारक मौजूद है तो उसको कैसे कैसे अपने अनुभव की चिंता बंदों की बातों पर अमल करके कायनात के सामने कानून बना सके और किस तरह दिखा दू अगर अबू तालिब मुसलमान नहीं थे तो ये आलमीन ने आलमीन के रब हम क्यों पढ़ा जितने वक्त गौर लाइन बंद करके देखे तो परमानी अरे कितना में पढ़कर इस्लाम पढ़ रहा है ईमान को जरूर चुका इस्लाम में ले मोहल्ली तो अगर किसी ने नहीं पढ़ा अपने लिए इस्लाम को खिदमत की है उस पर तुम एतराज करो और ये एतराज हार नहीं है कि सरकार अमीर के जमाने पर भी एतराज होगा और लोग अली को चढ़ाने के लिए जुड़ा देते थे यानी अभी का फिर यानी तेरा बात जहां में जाए यानी अभी का फिरता यानी अभी का फिरता तो कह किसी को जवाब नहीं दिया अभी यहां तक के कार्य करती छह सात अपराध में अभी के सामने आके यही जोड़ा बोला है यानी अभी का फिरता यानी तुम्हारे बाबा जहां में जाएंगे यानी हमारे बाबा जहां में जाएंगे किसी को जवाब नहीं दिया एक ऐसा भी आया जो बड़े अस्को दस को आया बड़े नाम हमें रूप रहा था उससे जवाब ये होता था यार ये अभी का फिर था उसके बाद में होता था जो एक बात का जवाब जीवन क्या था अरे आदमी अभी का होता और आपके बाद जानना होगा और मुझे जानता कहा जानता का आना पसी वो जनता के बनना है जहां से वो भाषित करने के लिए आने लगे
एक दो साल में चार हजार साल हो चालीस प्रणामी कल्याण खुद रहा है, चालीस प्रणामी पढ़ा है, चार हजार का लेकिन चालीस प्रणामी से जिंदा एक था पढ़ाने वाला एक था, एक जिंदा अंदर मजबूत था, इनके पास चालीस प्रणामी थे, अरे चार हजार मजबूत थे, तो सबको आए हजार करके निकालते, तो हम करके निकलने वाला मुस्लिम का ईमान से जाता। आज का जमाने से सवाल किए जाते हैं,
मैं कभी कई सवाल आता हूँ, फिर जो बताइए क्या तलवार में रोग था कि क्यों गए श्रीराम जी के लिए क्यों दरवाजा गिरा जला दिया गया, कदापत नहीं थी मैं तो सब कुछ, लेकिन वो सही मानों में दीन इस्लाम का बहुत ही था
Yeah.
Kalau kita berada di sana, kita akan melihat dengan kesenangan dan kesenangan yang terjadi.